Hello and welcome to Exam Jala. Today in this video we are going to see some important news and editorial analysis of 10th of June 2021. But before getting started, kindly do like, share, subscribe our channel on YouTube, follow us on Instagram, Facebook and Telegram. You can also download our application from the Play Store sector, where you will be getting some interesting courses like SBI Clerk, RR, BO, Group D sections, UPSC, GPSC and whatnot. In that, there will be free study materials in PDF, free demo classes, mock tests, live classes as well as online doubt solving sessions. To make Exam Shala your better companion for the journey of the government services exam preparation, now let us move on to the main video. So first article is about the federalism. Okay, recently there has been a lot of debate on center and state, center or states ke beech mein bahut sare debate chal rahe hain on various issues like GST or vaccine or health issues, etc., use of central bodies, election commission, CBI, CID, etc. So based on this, there has been a states and union article, very interesting article written on the federalism, Bharat ke sangvad par federalism has been written. So there has been certain instances where actually the Indian federalism is, it is a mixture of union of states. So India is not a complete federal country. Bharat jo hai wo purn roop se sanghiya jo hai wo desh nahi hai. Wahan par jo hai wo union is more strong in comparison to the state government, and that is why Indian federalism is known as quasi-federal in nature. That is, the federalism is flexible and it is more towards the unitary side than towards the state side because of its original past and seeing the basic trends. Indian evolution and the states, Bharat ki jab azadi hui to is tarah se bahut sare divides. Our country has having a vast country and lot of divides on languages, caste, creeds, regions, religions, and that is why complete federalism was not given, so that it will lead to the balkanization, yani ki disintegration of the states, and that is why center was made more strong in comparison to states. But at the same time, there were various checks and balances, so that only at certain instance where the problem of internal security and management and law and order and national integration, there was only the union was made strong. In other matters, state were given the equal power. But due to the exception given of the quasi-federal nature, it has been seen from the recent past that the states, or especially the unions, are exercising more powers in the name of states, and they are acting in an adamant manner, especially when there is a party with majority in the center and the opposition party are being ruled in the state government. Just like the majority BJP party is in the center and its opposition to TMC is in West Bengal, and other Congress government in Chhattisgarh, other Congress Shiv Sena alliance in Maharashtra. So wherever there is an opposition party government in the states and there is an opposition in the central government with a brute majority, there lies and hampers. There has been seen a recent trend that there is a hamper in the center-state relationship, and the union tries to muzzle in the affairs of states, and an incorporation and multiple sticks and gigs have been shown. Irrespective to that, when there is a coalition government in the center, then the states are more aggressive and more restrictive. Similarly, when there was a UPA government, which was a coalition government, the state governments like Gujarat or even Karnataka, Tamil Nadu were more assertive. They are putting their demands in a more assertive manner, and that is why whenever the center is strong, the union gets strong. The center means strong here. The political majority in the parliament, especially in the Lok Sabha, is more of a particular party. Then the union or federation acts more to the unitary nature in comparison to a better federal nature when there is a strong central or state governments. And this recent trend has been seen, and basically when there has been an opposition party ruling in the other states, this center state relation has been put to various downs as well as various incorporation, incapability and lack of coordination has been seen in the various recent cases. These examples have been given ki central teams बंगाल में भेजनी हो ऑन द इश्यू ऑफ द सिक्योरिटी ऑफ द बीजेपी एमएलएज, सिमिलरली जो तूफान आया यास उसके रिलीफ वर्क के लिए जो काम करना हो उसके लिए प्रॉब्लम हो, सिमिलरली जीएसटी काउंसिल में प्रॉब्लम, ओके, डिफरेंट स्टेट्स नॉट एग्रीइंग टू डिफरेंट डिमांड्स एज वेल एज द बीजेपी रूल स्टेट्स एंड अदर स्टेट्स पुटिंग असाइड एंड क्रीपिंग अ लार्ज गैप इन बिटवीन अदर स्टेट्स लाइक कर्नाटका सॉरी केरला तमिलनाडु एक्सेट्रा डिमांडिंग मोर फंड्स एंड दे आर नॉट बीन गिवन an act of God comes in. Similarly, the IT rules, IT raid, income tax raid, raid of the enforcers, ED, enforcement directorate raids. So this is not new. ये कोई पहली बार हो रहा है ऐसा नहीं. It was happening in the UPA government also. And the recent trend, if we go back, we'll
सेट टू 1959 वेयर प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू जी डिसमिस्ड एन इलेक्टेड गवर्नमेंट ऑफ नम्बूदरीबाद हु वॉज द लेफ्ट सीपीआई गवर्नमेंट इन केरला वॉज एक्चुअली डिसमेंटेड एंड डिसलेक्टेड. सो दिस यूज ऑफ आर्टिकल 356 हैज़ बीन सीन अ वेरी लॉन्ग पास्ट. सिमिलरली मिसेस इंदिरा गांधी यूज दिस आर्टिकल टू डिसमेंटल ऑल ऑफ द अपोजिशन रूलिंग स्टेट्स व्हेन शी केम बैक टू पावर आफ्टर द 1977-1980s इलेक्शन. सो दिस ट्रेंड इज नॉट न्यू. व्हाट इज हैपनिंग इज द बीजेपी इज एक्टिंग एज अ न्यू कांग्रेस. सो वॉट एवर द रूल्स ऑफ फेडरलिज्म एंड स्टेट पावर वॉज बीजेपी सपोर्टिंग व्हेन इट वॉज इन द अपोजिशन इट इज डूइंग द सेम थिंग विच कांग्रेस यूज टू डू. सो देर इज नो एक्सेप्शन टू द पार्टीज. What is happening? The party in the center wants to enjoy more power and they neglect the issue of states and this is somewhere hampering the federal nature. And similarly, when and when there is a more majority, brute majority party in the center, there is a decline in the federalism and this federalism is actually causing, there are certain challenges. What challenges that causes to a federal country? So one is the very important political. Political, in that political also there are three basic challenges: linguistic, identity and regional. So based on language there is a change in politics and that politics challenges the federalism. So there is a lack of coordination in the center and the state in the name of politics to suffocate their people. Many of the issues like our state demands more money, more reservation, more seats, more jobs, more importance to our languages, exams in especially the central level exams in the recent languages. These kind of pressure has been put by the state government on the central government whenever the state government is powerful, it is having majority and the central government is having a coalition government. Similarly, the opposite happens. When the central government is at majority and states are at coalition power, then they dictate their terms based on identity also, region also. So whatever the regions, this regions needs more special category status. So there has been a long debate on the politics of the special SCS category status. It is basically given to the hilly states, but now and then many of the states like Odisha, Bihar, or even some parts of Vidarbha, their demand for special category status because of their geographically challenged area, and this regional politics also challenges to federalism in many way. Similarly, the financial incapability. States are having, after the passing the GST, are having very less resources to generate their revenues and they are more or less completely dependent on the union government for the collection of GST and then giving them the money back. But the compensation method, which is going to applicable till 2022, जिन राज्यों को जीएसटी लागू करने से उनके आम तौर पर आने वाले रेवेन्यू में जो लॉस हुआ था उसका कम से कम 14-15% उसको वापस दिया जाएगा एज अ कॉस्ट ऑफ जीएसटी कॉम्पेंसेशन फंड. दिस वाज इंक्लूडेड इन द आर्टिकल जीएसटी एक्ट है, उस एक्ट में ये इंक्लूड किया गया था कि वट एवर स्टेट विच एवर स्टेट इज गोइंग और इनकरिंग लॉस इन कंपेरिजन टू द प्रीवियस ईयर प्री जीएसटी यानी जीएसटी लागू करने से पहले जो उनकी रेवेन्यू आती थी, अगर जीएसटी लागू करने के बाद उसमें कुछ नुकसान हो रहा है तो उस कॉम्पेंसेशन को भरेगी कौन? स्टेट गवर्नमेंट. बट वट इज़ हैपनिंग कि ये वादा तो हो गया लेकिन द रिफंड और द कंपनसेशन फंड इज़ नॉट बिंग कम्प्लीटली सेंड बाई द सेंट्रल गवर्नमेंट. एंड रिसेंटली स्पेशली द कोविड टाइम्स में देर हैज़ बीन यूज एन एक्ट ऑफ गॉड. तो एक्ट ऑफ गॉड क्लॉज लगा के, क्योंकि जो है पेंडेमिक है सो वी आर नॉट गोइंग टू सेंड यू मनी बैक एंड अदर थिंग्स दैट जीएसटी एग्जम्पशन ऑन द मेडिसिन इंपॉर्टेंट प्रोडक्ट्स फाइनेंशियल क्रेडिट्स. सो दीज हैविंग नॉट बीन गिवन. ऑल्सो जो स्टेट्स के जीएसटी में शेयर्स होते हैं और इवन फाइनेंस कमीशन के हिसाब से जो सेंट्रल रेवेन्यू में शेयर होते हैं उन शेयर्स को पास होने में देर होती है. सो दे टेक टाइम एंड दैट इज़ वाई दे आर टाइम कंज्यूमिंग एंड एट द टाइम दे आर नॉट नीडेड. सो इट ऑल्सो ऑलरेडी इंक्रीज द फाइनेंशियल कैपेबिलिटी एंड द फाइनेंशियल प्रोलॉन्गिंग ऑफ द स्टेट्स विच हैम्पर्स द रिलेशन बिटवीन स्टेट एंड सेंटर. देन ऑफकोर्स लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन, पोलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग. दे ऑल वॉन्ट टू स्कोर देयर पोलिटिकल पॉइंट एंड सी एंड शो टू देयर पीपल दैट दे आर मोर स्ट्रॉन्ग एंड इन दैट political challenges in that political point storing what is happening in the center and state relations are actually degrading. Multiple use of article 356, 365, okay, article 200 to reserve the bill. The union governors, the use of governors and the role of governors are not being treated as an impartial roles, especially in the cases of the recent cases of Maharashtra,
Karnataka, even West Bengal, Jammu Kashmir can be seen that governors' roles are no more impartial and they have been seen to tilting towards the center they work. ये देखा गया है कि governors की duty है to their governors are having two basic duty. First is they are the head of the executive of the state and second is they are the agent of the center. What has been seen in the recent 10 to 15 years that they act more as an agent of center. So center के agent की तरह वो ज़्यादा काम करते हैं, स्टेट के एग्जीक्यूटिव यानी स्टेट की कार्यपालिका के हेड की तरह काम नहीं करते. सो दे आर मोर बायस्ड टूअर्ड द स्टेट्स एंड उसके रीज़न भी है. रीज़न आर दिस बिकॉज जो गवर्नर इज बिंग अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट एंड ऑन द प्लेजर ऑफ द प्रेसिडेंट. दैट इज इफ द प्रेसिडेंट वांट्स टू रिमूव गवर्नर ऑन अ सेकंड डे ऑन सेकंड आवर ही कैन बी रिमूव. दैट इज प्रेसिडेंट अगर राष्ट्रपति चाहे तो गवर्नमेंट को जब चाहे तब उसे निष्कासित किया जा सकता है. तो इसलिए फॉर देयर जॉब सिक्योरिटी दे आर बाउंड to obey the president and president works on the aid and advice of the council of minister. So indirectly government or the governor is seen to be working under the influence of the council of ministers, which is actually not good for the federal relation between the states and the center. Similarly appointment of government, unki appointment ko lekar bhi state government se charcha nahi ki jati hai. Their special powers, in many cases governors are using their special powers against the state governments. They are not cooperating with state government and that is why it is leading to the challenge in the federalism. And that is why this article is saying that what we need in the time of pandemic, is mahamari ke samay, we need to work as a team India. So team India concept hai Niti Aayog. Okay, this Niti Aayog ki team jo hai wo us tarah ki team India ko banne ki zarurat hai. And this team India is to work and work better and work better for making more and more comprehensive and coordinating work to find this pandemic and to get the GST, to get the economy going. ठीक है, भारत की अर्थव्यवस्था को जो नुकसान हुआ है वो स्टेट और राज्य और केंद्र आपस में कोऑर्डिनेट करके ही वी कैन मैनेज. बेटर हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर, बेटर वैक्सीनेशन प्रोग्राम, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, स्पेशली द गरीब कल्याण योजना एंड प्रधानमंत्री अन्न कल्याण योजना विल बी इम्प्लीमेंटेड बाई द सेंट्रल गवर्नमेंट बट इट हैज़ टू बी इम्प्लीमेंट बाई द स्टेट अथॉरिटी, स्टेट ऑफिशियल. सो वाट वी नीड टू यूज़ बेटर कोऑर्डिनेशन, रिमूव द पॉलिटिकल साइड, fight the pandemic together, get the economy going, and then there will be a lot of scope of politics in other matters and we should doing the same. Next article is also about the scrutiny of the PRS. PRS naam ki ek sansta hai jo particle Lok Sabha ya Rajya Sabha aur Vidhan Sabhaon ki scrutiny karti hai ki unme kitna kaam hua hai, kis tarah ke kaam ho rahe hain, kis tarah ke bill pass hue hain, kitna paisa unhe mila hai, unme se usne kitna kis jagah par kharch kiya hai. To ye khaaskar ye dekha gaya hai ki जो सेंट्रल गवर्नमेंट है, खासकर के लोकसभा और राज्यसभा के बारे में तो बहुत सारी न्यूज़ हमको मिलती रहती है क्योंकि नेशनल डिबेट का पार्ट है. कौन सा बिल पास हुआ, लोकसभा में क्या नीतियां हैं, राज्यसभा में क्या नीतियां हैं, सरकार की क्या नीतियां हैं, कौन से बिल पास हुआ, कौन से बिल स्टे हुआ, कितना खर्चा हुआ, किस एमपी पे कितना खर्च हुआ, किस स्कीम पे कितना खर्च हुआ, डिपार्टमेंटल रिलेटेड जो स्टैंडिंग कमेटी है DPSPs उस पर कितना खर्च हो रहा है, कौन सी मीटिंग हो रही है, क्या डिबेट है, डिस्कोर्स है. तो ये सारे जो सेंट्रल मीडिया में न्यूज़ में आता रहता है, बाय द लोकसभा और राज्यसभा की चीज़ें जो है वो न्यूज़ में आती हैं. बट एट द सेम टाइम द न्यूज़ एंड द वर्किंग एफिशिएंसी ऑफ द विधानसभा इज़ नॉट दैट मच इन न्यूज़. एंड दैट इज़ व्हाई कि वो कितना बजट एलोकेशन हुआ, उस बजट के वो क्या काम कर रहे हैं, व्हाट आर द काइंड्स ऑफ बिल दैट दे आर बीइंग पासिंग, व्हाट इज़ द वे ऑफ दे आर फंक्शनिंग. अपने बजट में से उन्होंने ग्राम पंचायतों को कितने पैसे दिए, उसका इफेक्टिवनेस कितना है, व्हाट इज़ द प्रोपोर्शन. सो ये सारी चीज़ें जो हैं एक तरह से इट वाज द अंडर द कारपेट. नाउ व्हाट हैज़ हैपेंड दैट PRS जो हमारे एक वेंचर स्कीम है, देखिए दैट इज़ अ रिव्यू सिस्टम रिसर्च ऑफ बॉडी दैट NGO नॉन गवर्नमेंट ऑपरेशन एंड रिसर्च बॉडी इट हैज़ बीन नाउ वेंचर्ड इनटू मॉनिटरिंग द स्टेट लेजिस्लेचर. दैट इज़ कि अब वो राज्य की विधायिकाओं को भी मॉनिटर करेंगे कि देखेंगे कि वो किस तरह से काम कर रही हैं, फंड्स का यूटिलाइजेशन कैसा हो रहा है और ग्राम पंचायतों में यानी कि डिवोल्यूशन ऑफ द पावर. द बेसिक आइडिया ऑफ द पासिंग ऑफ द ग्राम पंचायत एंड द म्यूनसिपालिटी एक्ट हुआ था डिवोल्यूशन एंड द डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ द पावर, कि वो डिसेंट्रलाइजेशन और डिवोल्यूशन हुआ है या नहीं. सो जो लोकसभा और राज्यसभा नेशनल डिबेट का चर्चा हिस्सा बने रहती थी, उनकी स्क्रूटनी हर बार होती है, उस तरह से विधानसभाओं की नहीं हो रही थी, तो अब यहाँ भी होना ज़रूरी है और ये बहुत ही अच्छा कदम है. और ये रिपोर्ट में मोस्टली 19 ऐसे स्टेट लेजिस्लेचर प्लस दिल्ली को लिया गया है जो ऑलमोस्ट अगर हम देखेंगे तो 90% ऑफ द भारत की आबादी के 90% लोगों को इसमें इंक्लूड किया गया है. और ये ज़रूरी होगा ताकि हम ये देखें कि जो लेजिस्लेटिव वर्क है, खासकर कि
जो स्टेट गवर्नमेंट है 2020 के आसपास में किस तरह से काम हुआ है। और इसने जब एनालाइज़ किया तो ये देखा कि मोस्ट ऑफ़ द स्टेट्स, खास करके जो पेंडेमिक के टाइम में बहुत कम, दे हैव वर्कड वेरी लेस। जो नेशनल पार्लियामेंट की मीटिंग का जो एवरेज अगर है 45 days ऑफ सिटिंग, तो राज्यों का एवरेज हुआ, अगर पूरा राज्यों के इन सारे 19+1 20 राज्यों का एवरेज निकालेंगे तो देयर सिटिंग इज़ ओनली 20 days। एंड उसमें से सिर्फ कर्नाटका ही एकमात्र ऐसा स्टेट है जिसने 60 के आसपास बिल पास किए, बाकी अलग अलग स्टेट्स में केरला ने 1, वेस्ट बंगाल ने 1, दिल्ली ने 1, इस तरह से, यानी कि लेजिस्लेटिव वर्क बिल्कुल भी नहीं हुआ है स्टेट्स में। सो द काइंड ऑफ लेजिस्लेशन शुड हैव बीन डन इन द स्टेट विधानसभाज आर एक्चुअली नॉट हैपनिंग, दे आर नॉट यूटिलाइजिंग द फंड्स प्रॉपरली, एंड दैट इज़ वाई दिस इज़ अ मैटर ऑफ कंसर्न। और अब ये न्यूज़ में इसलिए आया है बिकॉज द PRS नाम की जो एक रिसर्च संस्था है वो इसको उजागर कर रही है, तो ये बहुत ज़रूरी है कि उनकी भी स्क्रूटनी हो, जिस तरह से लोकसभा और राज्यसभा की स्क्रूटनी होती है, उन्होंने बिल क्या पास किए, कौन सी उनकी पॉलिसी रही है, इसी तरह से विधानसभाओं की भी स्क्रूटनी होनी ज़रूरी है। और इस सर्वे में, इस रिपोर्ट में ये देखा गया कि मुन ने मोस्टली जो स्टेट सब्जेक्ट के बिल हैं उस पर ज़्यादा ध्यान दिया, जैसे कि एग्रीकल्चर हो गया, ठीक है, हेल्थ सर्विसेज हो गया, एजुकेशन, लेकिन जो एपिडेमिक्स कंट्रोल एक्ट, जब महामारी उल्लंघन कानून और महादामिक जो एपिडेमिक्स को मैनेज करने के लिए जो एक्ट होते हैं, इमरजेंसी मैनेजमेंट एक्ट, इस पर कोई काम नहीं किया, इस पर कोई मॉडिफिकेशन नहीं की, इस पर कोई राय नहीं मांगा, इस पर कोई सुझाव नहीं दिया, तो खास करके जो पैंडेमिक से लड़ने के लिए राज्य सरकारों ने कोई खास लेजिस्लेटिव वर्क नहीं किया। कुछ छोटे मोटे एग्जाम्पल देखते हैं ऑफ द सैलरी कट, बट दैट सैलरी कट इज़ नॉट वेरी मच। जिस तरह से पार्लियामेंट में कट की गई ऑलमोस्ट 60-70%, मेनी ऑफ द स्टेट्स हैव डन ओनली 15-20% ऑफ द सैलरी कट, और दैट टू ऑल्सो ओनली 5-6 स्टेट्स, नॉट ऑल। सो जिस तरह से लोकसभा में काम हो रहा है, राज्यसभा में काम हो रहा है, उसी तरह से विधानसभाओं में काम होना चाहिए आइडियली, बट वो हो नहीं रहा, और उसका ही मॉनिटरिंग अब शुरू हुई है, तो इसके प्रेशर में आकर अब उनकी स्क्रूटनी अच्छी होगी, एंड दे विल बी वर्किंग मोर एंड मोर, एंड दिस इज़ द वेरी आइडिया ऑफ द इम्प्लीमेंटिंग दिस PRS लेजिस्लेटिव वर्किंग। नाउ वी मूव ऑन टू नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल, दैट व्हाई देयर इज़ बीन कंटिन्यूस राइज इन द डीजल एंड द प्राइसेस। तो एक बेसिक सा कॉमन सा जवाब आता है हमारे पेट्रोलियम मिनिस्टर श्री धर्मेंद्र प्रधान द्वारा कि इंटरनेशनल प्राइस बढ़ रहे हैं, इसलिए वी आर गोइंग टू इंक्रीज द प्राइजेस, एंड इंटरनेशनल प्राइस मीन्स द क्रूड ऑयल प्राइजेस, जो कच्चे तेल की कीमत बढ़ रही है इंटरनेशनल मार्केट में, इसलिए भारत में तेल के भाव बढ़ रहे हैं। तो ये दावा कितना सही है उसको हम देख लेते हैं। तो रिसेंटली येस देर हैज़ बीन इंक्रीज इन 37, तो क्रूड ऑयल है जो कच्चा तेल है वो 37% के आसपास उसके प्राइस में इजाफा हुआ है, जो कि अब हो गया है 71 रुपये बैरल, यानी कि जो एक बैरल आता है उसका जो रेट है 71 डॉलर पर बैरल, जो कि पहले हुआ करता था 51 रुपीज़, ऑलमोस्ट $20 का इजाफा हुआ है, दैट इज़ गुड। बट क्या ये पहली बार हुआ है? क्योंकि आज पेट्रोल का ऑलमोस्ट जो रेट है इन मोस्ट ऑफ द स्टेट्स, इवन महाराष्ट्र एंड मुंबई का रेट ले तो इट इज़ नियर अबाउट 100 रुपीज़ पर लीटर, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 14 में, यानी कि 2013-14 में भी जो क्रूड ऑयल का प्राइस था वो पहुंच गया था 105 रुपये प्रति डॉलर, यानी 71 और 5, फिर भी पेट्रोल का दाम 100 रुपये नहीं हुआ था। सेकेंडली 2013 में 101 रुपये प्रति बैरल, फिर भी पेट्रोल का प्राइस 63 था और डीजल का भी इतना। सो दिस इज़ सेइंग कि सब कुछ इंटरनेशनल क्रूड ऑयल प्राइस के बढ़ने की वजह से ही होता। तो एक समय ऐसा था कि जब 100 रुपये प्रति बैरल भी दाम था तब तो हमारे पेट्रोल और डीजल के प्राइस मेंटेन थे, और उसके बाद हमने फिर डीरेगुलेट कर दिया। ओके, डीरेगुलेट मींस सरकार का कंट्रोल नहीं रहेगा, जो कंपनियां खरीदेंगी वो अपने हिसाब से बेचेंगी। सो पेट्रोल वाज डीकंट्रोल्ड इन 2010 एंड डीजल वाज डीकंट्रोल्ड इन 2014। तो स्टिल अब ऐसा क्यों हो रहा है? बिकॉज द बेसिक रीज़न बिहाइंड इज़ द एप्लीकेशन ऑफ द टैक्सेस। मोर एंड मोर टैक्सेस हैव बीन इशूड, ठीक है, यहाँ पर जो है वो सेंट्रल और स्टेट दोनों ही अपना टैक्सेस ज़्यादा से ज़्यादा लगा रहे हैं। इवन इन सम केसेस 60-70% जो पेट्रोल के प्राइस है उस पर टैक्स जा रहा है, खास करके दिल्ली जैसे स्टेट्स में अगर देखें तो ऑन एन एवरेज देयर इज़ बीन अ 57% ऑफ द टैक्स, यानी कि पेट्रोल का दाम अगर 100 रुपया है तो उस 100 रुपये में से 57 रुपीज़ तो गवर्नमेंट सीधा टैक्स ले रही है, बाकी बचा 43 रुपीज़ ही उसकी एक्चुअल प्राइस है। सो दैट इज़ द पार्ट ऑफ डेटा, एंड उसको कम करने के लिए द गवर्नमेंट हैज़ नॉट डन एनीथिंग, एंड व्हाट देयर पॉइंट ऑफ व्यू इज़
that since we are spending a lot, almost we are going to spend 20 lakh crore rupiah in the Pradhan Mantri Atmanirbhar Bharat Yojana, free vaccination programs. Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana में हम अन्न दे रहे हैं 80 करोड़ लोगों को 5 किलो चावल, दाल, गेहूं और चना. सो ये सब देने के पैसे कहाँ से आएंगे? एंड दैट इज़ वाई वी आर इंक्रीजिंग द टैक्सेस. सो द गवर्नमेंट इज़ हाइडिंग द राइज, पेट्रोल के प्राइस राइज को वो इंटरनेशनल राइज से छुपाने की कोशिश कर रहे हैं, बट द एक्चुअल रीज़न इज़ द इंक्रीज इन द टैक्सेस. जबकि RBI हैज़ सेड कि हमको पेट्रोल पर और डीजल पर, क्रूड ऑयल पर जो टैक्स है उस पर कम करने की ज़रूरत है, सो दैट द इन्फ्लेशन विल बी कंट्रोल्ड. एंड वेन द इन्फ्लेशन विल बी इन कंट्रोल्ड, जब फ्यूल के प्राइजेस कंट्रोल में होंगे, देन दे विल बी स्पेंट, देर विल बी राइज इन द इकॉनमी. बट एट द सेम टाइम वेन वी नीड टू स्पेंड मोर इन द हेल्थ सेक्टर, वैक्सीनेशन स्ट्रक्चर, टेस्टिंग, ट्रेसिंग, हेल्थ ऑक्सीजन सेंटर्स, वेंटिलेटर्स एंड एक्सेट्रा वॉट नॉट, सो वी नीड टू गेट सम रेवेन्यू. और वो रेवेन्यू आने कहाँ से वाला है? सो दैट रेवेन्यू इज़ कमिंग फ्रॉम द पेट्रोल एंड डीजल. सो इट इज़ अ बैलेंसिंग एक्ट बिटवीन द एक्सपेंस एंड द इम्पोर्ट, एंड दैट इज़ वाई द गवर्नमेंट हैज़ सेड दैट इट इज़ बाउंड. हम इसमें कमी नहीं कर सकते, बिकॉज ऑलरेडी हमारा जो फिजिकल डेफिसिट है वो 9.8% के आसपास है. दैट इज़ अगर हमारा GDP 100 रुपया है तो उसमें से 10 रुपया जो है वो हमारा कर्ज है, सिर्फ हम बाहर से मंगाते हैं. तो आइडियली ये होना चाहिए 3 रुपये, तो ऑलरेडी इट हैज़ बीन इंक्रीज्ड. सो अगर हमने और ऐसा किया तो हमारी फिजिकल डेफिसिट और बढ़ जाएगी. तो इंटरनेशनल जो एजेंसियाँ हैं जो किसी देश की इकोनॉमी को रेटिंग देती हैं, तो जितनी ज़्यादा फिजिकल डेफिसिट बढ़ेगी हमारी रेटिंग और कम होगी. एंड व्हेन देयर विल बी अ डिक्रीमेंट इन द रेटिंग ऑफ द कंट्री, बाहर के लोग इस देश में इन्वेस्ट नहीं करेंगे तो इन्वेस्टमेंट भी कम आएगा. सो दैट इज़ अल्टीमेटली गोइंग टू डिक्रीज इन द GDP वैल्यू, एंड दैट इज़ वाई वी आर नॉट accepting or excluding the tax. So what we need to understand is why the petrol prices are rising, and it is not only because of the increase in the price of the crude oil. So this was all for today's video. We'll see you in the next video. Till then, stay home, stay safe, and get your vaccinated. Thank you.